क्या आपके बाइक के फ्रंट शॉक के अंदर इस तरह से ख़तरनाक आवाज़ें आती हैं? अगर आपके बाइक में भी यही मसला है तो दोस्तों आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। ये आवाज़ किस तरह की है, ये आवाज़ भी आप इधर सुन सकते हैं। वेलकम बैक टू कुरैशी ऑटो। दोस्तों आपने एक बहुत ही अच्छे यूट्यूब चैनल पे क्लिक किया है जिसमें मिले आपको बाइक से रिलेटेड तमाम मसाइल का हल। बाइक से रिलेटेड मजीद अच्छी अच्छी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारी हर न्यू आने वाली वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। चलिए शुरू करते हैं। चलो अच्छा तो दोस्तों आज हमारे पास एक 125 बाइक आया है जो कि हमारे एक कस्टमर उसकी वीडियो बना के भेजी है व्हाट्सएप पे। तो उनको मसला इस तरह से आ रहा है कि उनके बाइक का जो फ्रंट हिस्सा है बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। चलो इसके हैंडल के अंदर आवाज़ है या शॉक के अंदर आवाज़ है, ये हमारे उस्ताद आपको बताएंगे और उनसे ही आज की इस वीडियो की मालूमात भी लेंगे कि यार ये बंदा किस तरह इसको रिपेयर कर सकता है। अगर ख़ुद रिपेयर कर सकते हैं तो फिर भी बताएं, अगर उसको इधर बुलवा लें अपनी शॉप पे कुरैशी ऑटोज़ हरीपुर पे तो उस तरह भी वो भी बताएं। तो उस्ताद जी ये बाइक की जो आवाज़ है ये आपने सुन ली है, तो इसमें आप क्या कहते हैं कि यार इसमें जो आवाज़ है किस चीज़ की आवाज़ है और ये किस तरह ठीक हो जाएगी? देखें, इसके जो स्प्रिंग है वो नरम हो जाते हैं, लूज़ हो जाते हैं, उसकी वजह से आवाज़ करता है। और उसके नीचे भी स्प्रिंग लगे होते हैं, छोटे स्प्रिंग होते हैं, वो भी लूज़ हो जाते हैं। वो देखेंगे जब इधर आएंगे तो हम देखेंगे कि क्या सूरत हाल है। लेकिन ये स्प्रिंग जो नरम हो जाते हैं ना, इसकी वजह से आवाज़ करते हैं। तो इंशाल्लाह इधर आएंगे तो काम करके देंगे तो खुश होकर जाएंगे ना। ठीक होगा। और जो है ना, इसका जो स्प्रिंग है ना, उसके ऊपर अल्ट्रेशन थोड़ी सी करनी पड़ेगी। अच्छा अच्छा, मकसद कि इसके जो शॉक राड के स्प्रिंग है और शॉक पंप के जो स्प्रिंग होते हैं इन दोनों के अंदर मसला है, आप ये कहना चाह रहे हैं? जी बिल्कुल इस तरह ही है। ठीक हो गया। तो इनमें अगर मसला हो तो इनको चेंज भी कर सकते हैं या इसको रिपेयर ही कर लेंगे आप? नहीं, चेंज भी कर सकते हैं लेकिन रिपेयर भी हो जाते हैं ना। चेंज करने का मकसद तो नहीं है ना, ज़्यादातर लोग होते हैं वो चेंज ही करते हैं, लेकिन असल ये है कि रिपेयर करना चाहिए इनको। रिपेयर करें तो तब पता चलता है ना काम का। ये बात तो है, ज़ाहिर है अगर चेंज कर लें तो फिर उसमें मैकेनिक का क्या फ़ायदा है, वो तो ज़ाहिर है कोई भी बंदा आम भी बंदा कर लेगा। तो बेहतर है कि अगर एक बंदा है कस्टमर है उसका ख़र्चा बचाया जाए ताकि उसका कम से कम खर्चे में उसका मसला हल हो जाए। जी बिल्कुल इस तरह ही है। ठीक होगा। तो आप इसके शाख को रिपेयर कर लेंगे, उसके शाख का साइज़ बढ़ा देंगे और उसमें थोड़ा सख्ती लेके आएंगे कि यार वो अच्छी तरह से प्रेस हो, एकदम प्रेस ना हो। जी इस तरह ही है। जो स्प्रिंग होता है ना वो नरम हो जाता है बहुत ज़्यादा, तो उस पर जो है उसको थोड़ा सा टाइट करना पड़ेगा कि वो एकदम लचक ना ले ना। ठीक ठीक। तो उसका यही मसला है, बस वो लचक ज़्यादा लेता है, उसकी लचक थोड़ी कम करनी पड़ेगी, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ठीक हो गया। तो उससे इनकी बाइक की जो आवाज़ है ख़त्म हो जाएगी। और इस ये आवाज़ है किस चीज़ की? ये सिर्फ शॉक की है या हैंडल की भी हो सकती है? नहीं, इसकी सिर्फ शाख की आवाज़ है, हैंडल की आवाज़ नहीं है, सिर्फ इसकी शाख की आवाज़ है। इसके शाख ज़्यादा नरम है, इस वजह से ये आवाज़ करता है। तो अभी भी हमने एक वीडियो बनाई है, ये जो आपके सामने अभी आप देख रहे हैं। तो उसके अलावा अगर ये कस्टमर हमारे पास लेके आता है बाइक तो फिर भी आपको इसकी वीडियो चेक कराएंगे काम करने से पहले और काम करने के बाद कि यार ये मसला पहले था और अभी हल हो चुका है, तो वो भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। और ये वीडियो आप अगर ख़ुद भी ये कस्टमर करना चाहिए, किसी का भी कोई मसला हो तो आप खुद भी इसको रिपेयर कर सकते हैं, कोई भी इतना मसले वाली बात नहीं है। ठीक हो गया उस्ताद जी। अगर एक और चीज़ आप मुझे बता दें कि मुख्तलिफ जो हमारे कस्टमर्स हैं मुख्तलिफ एरियाज़ में, उनको ये एक मसला होता है कि यार वो बोलते हैं इसकी जो लेबर कास्ट या मजदूरी है वो भी आप बताया करें किसी भी काम की। तो अभी इसके शाख आपने रिपेयर करना है, ये थोड़ा मसला इस तरह से है कि यार टेंशन वाला मसला, इसमें आवाज़ ज़्यादा है और मकसद कि ये एक आम मसलों से हट के है कि इसकी आवाज़ थोड़ी ज़्यादा इस तरह से है कि यार इसके शाख बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। तो कोई भी आम जो मैकेनिक होगा वो कितने पैसे लेगा इसके और आप कितने पैसे लेंगे इसको? देखें, इसकी ज़्यादा से ज़्यादा मजदूरी 250 से लेके 350 तक है। ठीक हो सही है, लेकिन कोई 350 भी लेता है, कोई 400 भी लेता है, कोई 500 भी लेता है। लेकिन हमारे पास जो है ना, हम जो काम करते हैं लेकिन 250 रुपये लेते हैं। ठीक, मतलब 250 में आप इसका मसला भी हल करेंगे, शाख अच्छी तरह से बना के भी देंगे, लीकेज भी नहीं होगी? जी बिल्कुल इस तरह ही। ठीक हो। तो दोस्तों आपने सुन लिया कि यार इसकी लेबर कास्ट या मजदूरी कितनी बनती है, बिल्कुल मुनासिब अगर आप बात करें तो 250 रुपये बिल्कुल जायज़ है, चूँकि दोनों शाख खुलते हैं और इसकी एक एक जो है वो बोल्ट अलग किया जाता है, हर चीज़ अलग अलग करके फिर इसमें वॉश करके ऑयल डाला जाता है, फिर सीलें डाली जाती हैं। तो उसके बाद ये शाख अपनी अच्छी कंडीशन में आते हैं
तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, जिसमें आपको बाइक के शॉक का जो मसला है वो बता रहे हैं हम। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये दोस्त कल अगर चक्कर लगा लेते हैं हमारी शॉप का, आज चूँकि बुध है तो कल जुमेरात है, इन्होंने जुमेरात को आने का बोला था, अगर आ जाएंगे तो आपको इंशाल्लाह वो भी वीडियो बताएंगे, और अगर नहीं आते तो वो ख़ुद भी करना चाहते हैं तो इंशाल्लाह इनका मसला हल हो जाएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।